स्वागत है दोस्तों इंजीनियर कोड क्लास में। अभी हम देखेंगे कंस्ट्रक्शन ऑफ टेम्परेरी डाइवर्जन। टेम्परेरी डाइवर्जन एज पर सेक्शन 100 क्लोज 112.3 रोड कस्ट है, जिसमें सबसे पहले हम अर्थवर्क GSB 200 mm, WMM 225 mm, उसके बाद प्राइम कोट एंड टेक कोट, उसके बाद सील कोट और उसके बाद शोल्डर। एज पर क्लोज हमें बताया गया है कि मैन कैरिज वे 7 मीटर, शोल्डर बोथ साइड 2.5 मीटर, टोटल विड्थ 12 मीटर। थैंक यू दोस्तों।